हेलो स्टूडेंट, दिस इज असिस्टेंट प्रोफेसर रामकौर रामगढ़िया. टुडे आई विल गोइंग टू टीच यू ऑन टॉपिक दैट इज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग. सो लेट अस स्टार्ट विद द फिफ्थ चैप्टर दैट इज एनालिसिस एंड डिजाइन टूल्स. इन दिस चैप्टर वी विल गोइंग टू सी इंट्रोडक्शन, डिसीजन ट्री एंड डिसीजन टेबल. आफ्टर दैट इन नेक्स्ट सेक्शन वी विल गोइंग टू कंटिन्यू विद डेटा फ्लो डायग्राम्स दैट इज DFD अप टू सेकेंड लेवल. After that, we will going to continue with data dictionary, the elements of DD, advantages and disadvantages of DD. DD means data dictionary, input and output design, structure design concepts, structure chart, coupling and cohesions, compulsory case studies on above topic. So let us start with the introduction. Now, as you all know what is a software, and as you all know what is an analysis. Analysis means detailed study on the software, including the design of all activities which is performed by all the modules in the software present. Okay. Next thing we will going to continue. What are the requirement specification? Why we need it? Okay. What are the requirement that we will going to build it? So we will going to do a detailed study on that, including the expectation of the client, why he wants to just re-engineer that particular software, or why he wants to build that particular software, what are the requirement of that particular client. After that, we will going to continue with the specification, which is a readable, human readable and understandable document format, which can be readable by the client or by n number of the user, whoever who want to use that particular software, they can understand what actually the software is and how it is working. Okay. Software analysis and design is the intermediate stage. Okay. Intermediate stage in which they will going to continue by communicating each other in a human readable format and by performing a different types of requirement and just fulfilling all the requirement which are specified by the client. Okay. अब यहाँ पे हम लोग introduction में देखने वाले हैं software analysis क्या है आप सबको पता है, design methods methodologies क्या क्या है वो भी आप सबको पता है, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या है, क्यों हमें बिल्ड करना है, ये सारी चीजें आपको पता है. लेकिन ये न्यू चैप्टर में क्या है, ये चैप्टर में हम लोग कन्वर्ट करेंगे हमारे सॉफ्टवेयर को ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट में बाय क्रिएटिंग एन नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स, बाय हैविंग सम डिसीजन ट्री, डिसीजन टेबल्स, और यू कैन से वी विल गोइंग टू क्रिएट एन नंबर ऑफ चार्ट्स, एन नंबर ऑफ मॉड्यूल्स, एन नंबर ऑफ DFD थ्रू विच अ particular client or that particular who or that particular software developer can easily understand that. Okay. Now let us see what is a decision tree and what is a decision table. If the process related to some decision making, then the decision rules as in the process may be described. Okay. अब यहाँ पे decision का मतलब क्या होता है आप सबको पता है, हमें कभी ना कभी कोई भी मॉड्यूल क्रिएट करने के बाद वी हैव टू टेक सम डिसीजन. डिसीजन में भी अकॉर्डिंग टू देयर प्रोसेस, अकॉर्डिंग टू देयर सब एग्जीक्यूशन, अकॉर्डिंग टू देयर वर्किंग, एनीथिंग. ओके. हमें किसी के लिए भी डिसीजन लेना पड़ता है, लेकिन जब हम डिसीजन लेते हैं तो उसे डिस्क्राइब भी करते हैं व्हाई वी आर टेकिंग दैट पर्टिकुलर एक्शन और व्हाई वी आर टेकिंग दैट पर्टिकुलर डिसीजन. By taking that decision, there may be some rules and regulation through which we can perform that decision or we can just execute that decision in a proper flow. A decision rules are better represented by documentation tools such as decision table and decision tree. Okay? हमारे पास decision rules है, जहाँ पे हमारे पास decision tree and decision table. Decision tree and decision table both are present. By using that, we can create our own decision tree and decision table. A decision table, also known as logic table, and decision tree, also known as decision diagram. ठीक है? Decision table को हम logical table भी बोलेंगे या logic table बोलेंगे. Decision tree को हम बोलेंगे यहाँ पे decision diagram.
डिस्क्राइब द कंडीशन एसोसिएटेड विद पर्टिकुलर एक्शन डिसीजन. अब यहाँ पे ये डिस्क्राइब क्या करेगा, ये डिस्क्राइब करेगा हमारे पर्टिकुलर एक्शन, हमारे डिसीजन. व्हाई वी आर टेकिंग दैट पर्टिकुलर एक्शन, व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड दैट, दे विल गोइंग टू हैव इन दिस डिसीजन ट्री एंड डिसीजन टेबल, बोथ आर प्रेजेंट इन ट्री एंड टेबल, अलोंग विद द कंटेंट्स ऑन द एसोसिएटेड बिहेवियर. ओके, अब यहाँ पे हमारे पास कॉन्स्टेंट्स प्रेजेंट होंगे और एसोसिएशंस भी प्रेजेंट होंगे. एसोसिएशन ऑलरेडी हमने देखा है पहले, तो उनके बिहेवियर के अकॉर्डिंगली हम लोग एक्शन हमारे डिसाइड करेंगे और डिसीजन अप्लाई करेंगे. नाउ व्हाट इज अ डिसीजन ट्री. ओके, डिसीजन ट्री सपोर्ट करती है हमारी एनालिसिस को और डिजाइन टूल्स को. By using that, we can create a modules like or tree like a graph or module decision tree. ठीक है, और ये consequence होते हैं, इनके sequence present होता है. मतलब एक ये हमेशा आप लोगों की left and right, left hand side से start होगी, execute होगी. left hand side से start होने के बाद फिर से ये root की तरह divide हो जाएगी, फिर इसके सब रूट प्रेजेंट होंगे, सब रूट्स के बाद फिर से इसके सब रूट्स प्रेजेंट होंगे. तो ये ग्राफ की तरह आप बोल सकते हो या फिर एक मॉड्यूल की तरह बोल सकते हो, जहाँ पे डिसीजन आपको सिक्वेंशियली दिखाई देता है. इसका वहाँ पे सिक्वेंस क्यों आया है उसका रीजंस भी आपको पता चलता है. इट शोज विच कंडीशन टू कंसिडर फर्स्ट. यहाँ पे कौन सी कंडीशन आपको फर्स्ट एग्जीक्यूट करनी है, कौन सी सेकेंड एग्जीक्यूट करनी है, ये भी आपको शो किया जाता है. रिलेशनशिप कौन कौन से प्रेजेंट है, ये भी आपको शो किया जाता है. यहाँ पे परमिशन ग्रांट्स कैसे होती है वो भी आपको दिखती है. एक्शन कौन से होते हैं वो परमिशन के बाद, वो भी आप लोगों को दिखते हैं. ईच ब्रांच नोट रिप्रेजेंट ए चॉइस बिटवीन नंबर ऑफ अल्टरनेटिव्स एंड ईच लीफ नोट. ओके, अब यहाँ पे आपके पास नोट्स प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे ब्रांचेस प्रेजेंट होती है, जहाँ पे एन नंबर ऑफ अल्टरनेटिव लीफ नोट्स प्रेजेंट होते हैं. और ये लीफ नोट्स क्या प्रेजेंट करते हैं, क्लासिफिकेशन और द डिसीजन. आप लोग क्यों कौन सा डिसीजन लेना चाहते हो, ठीक है, आप लोग कौन सी एक्शन परफॉर्म करना चाहते हो, वो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के ऊपर ये डिफाइन किया जाता है. द डिसीजन सीक्वेंस स्टार्ट फ्रॉम द रूट ऑफ द ट्री दैट इज यूजुअली ऑन द लेफ्ट ऑफ द डायग्राम. जैसे मैंने अभी आपको बताया, ये आपके लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट होती है और राइट हैंड साइड तक जाती है. The series of decisions are taken as the branches are traversed from left to right. Okay, now let us see a brief diagram so you can understand it quickly. Now see this basic format of decision tree. Now see this. ये आपकी basic diagram है जहाँ पे मैंने अभी आपको बताया था root present होती है. It usually start from compulsory from left hand side to right hand side. तो यहाँ पे आपकी रूट प्रेजेंट होगी, फिर यहाँ पे आपकी कंडीशन प्रेजेंट होगी, कंडीशन के बाद सब कंडीशन प्रेजेंट होगी, दिख रहा है आपको सब कंडीशन, फिर उसके बाद वहाँ पे एक्शन प्रेजेंट होगी, दिख रही है आप सबको एक्शन. अकॉर्डिंग टू द कंडीशन व्हाट आर द एक्शन यू विल गोइंग टू परफॉर्म, ऑल दिस आर प्रेजेंट इन अ डिसीजन ट्री. नाउ लेट अस सी अ ब्रीफ एग्जाम्पल. ठीक है, हम यहाँ पे एक ब्रीफ एग्जाम्पल देखेंगे. अब ये आपको एग्जाम में यहाँ तक क्वेश्चन पूछा जाएगा, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन यू विल गोइंग टू क्रिएट दिस. ओके, यू विल गोइंग टू क्रिएट अ डिसीजन ट्री. सो अब यहाँ पे सिर्फ हम कॉन्सेंट्रेट करेंगे सिर्फ क्वेश्चन के ऊपर. क्वेश्चन जैसे जैसे हम रीड करते जाएंगे वैसे वैसे आपके डिसीजन ट्री हम लोग ड्रॉ करते जाएंगे, ऐसा आपको इमेजिन करना है. सो नाउ पे अटेंशन. कंसिडर द डिस्काउंट पॉलिसी ऑफ ए सारी मैन्युफैक्चरर फॉर हिज कस्टमर. अब हमें यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, हमारे पास डिस्काउंट पॉलिसी है ऑफ ए सारी मैन्युफैक्चरर, ये हमारी रूट है. ठीक है, क्वेश्चन में फर्स्ट की लाइन में ही बताया दिया है उन्होंने आपसे कि रूट कौन सा है. रूट है आपका डिस्काउंट पॉलिसी ऑफ ए सारी मैन्युफैक्चरर फॉर हिज कस्टमर. ठीक है, अब ये किसके लिए बना रहा है, कस्टमर के लिए. According to the policy, the sari manufacturer give discount to his customer. अब यहाँ पे according to the sari, ठीक है, sari के जैसे जैसे order आएंगे उसके पास customer के through, उसी के base पे वो क्या करता है, policy देता है.
According to the policy, the saree manufacturer give discount to his customer based on the type of customer and size of their order. अब यहाँ पे ये क्या करता है, जैसे जैसे उसके पास कस्टमर आते हैं, कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो ने डिस्काउंट एलोकेट करता है और वहां पे साड़ी की जो साइज है वो ऑर्डर लेता है. फॉर द इंडिविजुअल, ठीक है. अब यहाँ पे देखो उन्होंने क्या बोला है, फॉर द इंडिविजुअल ओनली इफ द ऑर्डर साइज इज 12 और मोर द मैन्युफैक्चरर गिव अ डिस्काउंट ऑफ 50% एंड फॉर लेस देन 12 साड़ीज द डिस्काउंट इज 30%. अब उन्होंने क्या बोला है, फॉर इंडिविजुअल ओनली, यहाँ पे ओनली दिख रहा है आपको, और उन्होंने क्या बोला है, सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर पर्सन के लिए. वो क्या करता है, अगर वो पर्टिकुलर कस्टमर ऑर्डर लेके आ रहा है 12, ठीक है, अगर उसके पास 12 साड़ी का वो ऑर्डर लेके आ रहा है या फिर 12 साड़ी से ज्यादा, तो वो कितने परसेंट का डिस्काउंट देता है उसे, 50% का. और अगर वो लेस देन 12 लेके आ रहा है तो वो डिस्काउंट देता है 30% का. अब ये डिस्काउंट किसको मिलने वाला है, ये इंडिविजुअल को डिस्काउंट मिलने वाला है. तो अब यहाँ पे ये आप ध्यान रखो, हमारे पास इंडिविजुअल है, उसके फिर से सब पार्ट दो में डिवाइड है. एक तो 12% है, मोर देन 12% होगा तो 50% डिस्काउंट है. अगर लेस देन 12 सारीज लेके आएगा तो उसके पास 30% का डिस्काउंट मिलेगा उसे. आया समझ में यहाँ तक? नेक्स्ट अभी क्या होता है वो हम देखेंगे. वेयर एज इन केस ऑफ शॉपकीपर्स और रिटेलर्स, अब यहाँ पे उन्होंने क्या बोला, इसके अलावा अगर कोई शॉपकीपर आता है या फिर कोई रिटेलर आता है तो डिस्काउंट की पॉलिसी अलग हो जाती है. द डिस्काउंट पॉलिसी इज डिफरेंट इफ द ऑर्डर इज लेस देन 12. If the order is less than 12, then there is 15% discount. Okay? अब यहाँ पे क्या हुआ है, 15% discount में convert किया है. अगर कोई retailer या फिर आपका shopkeeper आ रहा है और less than साड़ी 12 का order लेके आ रहा है, only 15% discount is allowed to that particular retailer or that particular shopkeeper. For 13 to 48 sarees order, the discount is 30%. अब यहाँ पे उसने क्या बोला है, अगर कोई 13 से लेके 48 साड़ी का order लेके आ रहा है तो उसका discount rate कितना हो रहा है, 30. For 49 to 84 sarees 40%, मतलब अब यहाँ पे कोई order लेके आ रहा है 49 से लेके 84 तक तो उसका discount rate बढ़ रहा है 40% तक जा रहा है. एंड फॉर मोर देन 85 सारीज द डिस्काउंट इज 50%. और अगर कोई 85 सारीज का ऑर्डर लेके आ रहा है तो उसका डिस्काउंट हो जाता है 50%. द डिसीजन पॉलिसी फॉर डिस्काउंट परसेंटेज कैन बी पुट इन द फॉर्म ऑफ डिसीजन ट्री डिस्प्ले इन फिगर. अब यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, ये डिसीजन पॉलिसी है, उसके लिए आप लोगों को डिस्काउंट परसेंटेज पुट करना है. ओके, डिस्काउंट परसेंटेज आपको पुट करना है, ऐसे उन्होंने कहा है. तो अब यहाँ पे हम सबसे पहले ऊपर मेंशन करेंगे टाइप ऑफ कस्टमर, क्योंकि हमारे पास कस्टमर के टाइप है, एक है इंडिविजुअल, एक है शॉपकीपर, एक है रिटेलर. साइज ऑफ ऑर्डर, क्योंकि यहाँ पे मोस्टली उन्होंने साइज ही बताया है ऑर्डर का. नेक्स्ट है डिस्काउंट. ऐसे तीन पार्ट में सबसे पहले आप डिवाइड करोगे, वो डिवाइड होने के बाद रूट फाइंड आउट करोगे कि आपकी रूट कौन सी है. तो हमारी रूट है डिस्काउंट पॉलिसी ऑफ ए सारी मैन्युफैक्चरर, लिखना है यहाँ पे सेम एज इट इज. फिर उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट स्टैंजा में ही देखने के लिए मिलेगा कि इंडिविजुअल के लिए, वो पर्सन अगर इंडिविजुअल है और वो इंडिविजुअल होने के साथ साथ 12 या 12 साड़ी से ज्यादा का ऑर्डर लेके आ रहा है तो उसे 50% का डिस्काउंट मिल रहा है. तो यहाँ पे पहले आप लिखोगे इंडिविजुअल, इंडिविजुअल लिखने के बाद लिखोगे 12 और मोर. उसके लिए अब यहाँ पे उन्होंने देखो क्या बोला है, ओनली इफ द ऑर्डर साड़ी इज 12 और मोर द मैन्युफैक्चरर गिव अ डिस्काउंट ऑफ 50% एंड फॉर लेस देन 12 साड़ीज द डिस्काउंट इज 30%. अगर कोई इंसान 12 या 12 साड़ी से ज्यादा लेके आ रहा है, ठीक है, साइज ऑफ ऑर्डर में लिखना है,
12 या 12 साड़ी से ज्यादा लेके आ रहा है तो यहाँ पे 50% डिस्काउंट है, ठीक है। यहाँ पे 50% लिखना है, या आपके बुक्स में गलती से प्रिंट हुआ है, सो वी विल गोइंग टू मेक इट राइट। यहाँ पे है 50% डिस्काउंट, ओके। और यहाँ पे अभी मिनट वो हाईलाइट नहीं हो रहा है, सो वी विल गोइंग टू इंसर्ट इट ओवर हियर। ये 50% डिस्काउंट है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टैंजा में उन्होंने बोला है आपको, ठीक है, नेक्स्ट स्टैंजा में उन्होंने क्या बोला है, द मैन्युफैक्चर गिव अ डिस्काउंट ऑफ 50 इफ द साड़ीज आर साड़ी साइज आर मोर देन 12, इफ इट्स लेस देन देन देयर विल बी अ डिस्काउंट 30%, ओके। तो यहाँ पे डालो 30%, ओके, आया समझ में। ये रॉन्ग दी है वैल्यू, ये गलती से प्रिंट हुई है आपकी बुक्स में, सो दिस वन इज द राइट वैल्यू। वेयर एज इन केस ऑफ शॉपकीपर, नेक्स्ट उन्होंने क्या बोला है, टाइप ऑफ कस्टमर क्या है, शॉपकीपर और रिटेलर, यहाँ पे लिखो शॉपकीपर और रिटेलर, द पॉलिसी द डिस्काउंट पॉलिसी इज डिफरेंट, डिस्काउंट पॉलिसी अलग है। इफ द ऑर्डर इज लेस देन 12, अब यहाँ पे ऑर्डर की साइज कितनी बोली है, सबसे उन्होंने पहले लेस देन 12, तो आप लोग क्या कर सकते हो, ये उन्होंने नीचे डाला है, आप लोग इसे ऊपर डाल सकते हो, आप लोग इसका अपोजिट भी लिख सकते हो। इफ दे हैव रोट ओवर हियर इन लास्ट, यू कैन राइट इट ओवर इन फर्स्ट, ओके। ये उल्टा ऊपर नीचे हुआ तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि हम क्वेश्चन रीड करते करते उसके फ्लो के अकॉर्डिंग जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, उन्होंने बोला है ऑर्डर इज लेस देन 12, देयर इज 15% डिस्काउंट, तो यहाँ पे राइट है लेस देन 12, 15% डिस्काउंट। फॉर 13 to 48 सारी ऑर्डर द डिस्काउंट इज 30, यहाँ पे देखो 13 to 48 डिस्काउंट इज 30। नेक्स्ट देखो अभी फॉर 49 to 84 सारी डिस्काउंट इज 40, राइट है। लास्ट वन, अगर किसी ने If somebody is giving a order of 85 sarees, then the discount is 50. Okay? आया समझ में आप सबको? इसका sequence change हुआ तो कोई problem नहीं होगी. There will be no problem if the sequence is changed. Okay? आया सबको समझ में? Next screen share करते हैं. उससे पहले मैं ये erase करती हूँ, नहीं तो आपको ये next screen पे भी दिखेगी. Now see this. नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो, बुक स्टोर्स गेट अ ट्रेड डिस्काउंट ऑफ 25%, ओके। इन्होंने अभी क्या बोला है, यहाँ पे बुक स्टोर्स है हमारे पास, ठीक है, बुक स्टोरेज है यहाँ पे, तो बुक स्टोरेज हमें अलग अलग डिस्काउंट प्रोवाइड कर रहा है। आपको अगर दिख रहा होगा यहाँ पे परसेंटेज है सेम, जो लास्ट हमने एग्जाम्पल देखा था उसी की तरह, लेकिन अब यहाँ पे ये डिस्काउंट पॉलिसी किसके ऊपर दी जा रही है, ये डिस्काउंट पॉलिसी हमें बुक्स पे दी जा रही है। सो नाउ सी दिस, बुक स्टोर्स गेट अ ट्रेड 50 अ बुक स्टोर गेट अ ट्रेड डिस्काउंट ऑफ 25% फॉर ऑर्डर फ्रॉम लाइब्रेरीज एंड इंडिविजुअल्स, 5% अलाउड ऑन ऑर्डर ऑफ 6 to 19 कॉपीज पर बुक्स टाइटल, 10% ऑन ऑर्डर फॉर 20 to 49 कॉपीज पर बुक्स टाइटल, 15% ऑन ऑर्डर फॉर 50 कॉपीज और मोर पर बुक टाइटल, डिसीजन ट्री एज शोन बिलो। अब यहाँ पे क्वेश्चन में उन्होंने क्या बोला है, यहाँ पे बुक्स आप लोग लेते हो तो उसके लिए जब आप बुक्स लोगे तो अलग अलग पॉलिसीज डिसाइड करके रखिए। अब ये पॉलिसीज डिसाइड करते टाइम उन्होंने बताया है कि आप कैसे कैसे लोगे तो आपको कितने कितने परसेंट वहां पे डिस्काउंट मिलेगा। सो नाउ पे अटेंशन ओवर हियर, यहाँ पे उन्होंने सिर्फ क्या बोला है, सबसे पहले देखो बुक स्टोर्स, ओके, सिर्फ बुक स्टोर्स है, मतलब बुक स्टोर का मतलब क्या होता है, जो बाहर दुकान में बुक स्टोर्स रहते हैं अलग अलग, लाइक उनकी एक ब्रांच है वो भारतीय विद्यापीठ में है, एक कहीं और है, एक कहीं और पे है, जैसे हमारे आप ले सकते हो बैक मार्केट में बहुत बड़ी दुकान है हमारी, ठीक है, बुक स्टोर की, तो वहां पे अगर आप लोगों ने बुक्स ली तो आपको वहां पे 5% डिस्काउंट मिलेगा। सेम उनकी ब्रांच नीचे सिटी में है तो वहां पे भी आपको 5% ही डिस्काउंट मिलेगा।
तो सेम यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, बुक स्टोर्स गेट अ ट्रेड डिस्काउंट ऑफ 25%। ठीक है, अब यहाँ पे भी सेम आपको डिवाइड करना है टाइप ऑफ कस्टमर, साइज ऑफ ऑर्डर, यहाँ पे डिस्काउंट। अब यहाँ पे आप अच्छे से देखोगे तो मोस्टली डिस्काउंट के बारे में बोला गया है और बुक्स के बारे में बोला गया है। तो आप लोग यहाँ पे लिखोगे डिस्काउंट पॉलिसी ऑन बुक्स। नेक्स्ट अभी आपको दिखेगा यहाँ पे बुक स्टोर्स, तो ये बुक स्टोर्स ट्रेड गेट अ डिस्काउंट ऑफ 25% फॉर ऑर्डर फ्रॉम लाइब्रेरी एंड इंडिविजुअल्स। अब यहाँ पे लाइब्रेरीज एंड इंडिविजुअल्स, ये दो अलग अलग चीजें आती हैं। ठीक है, तो ये आपको सब पार्ट में डिवाइड करना है यहाँ पे देखो। ठीक है, अब ये डिवाइड होने के बाद इन्होंने क्या बोला है, 5% अलाउड ऑन ऑर्डर ऑफ 6 to 9 कॉपीज पर बुक टाइटल। अब उन्होंने क्या बोला है, आप अगर ठीक है 6 books या फिर 19 books या फिर कॉपीज मंगवाते हो तो आपको ऑर्डर कितना मिलेगा, यहाँ पे डिस्काउंट कितना मिलेगा, 5% मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखोगे 5% उन्होंने बोला है, यहाँ पे देखो। ठीक है, 5% बोला है यहाँ पे। नेक्स्ट वन आगे की तरफ देखो, अभी इसका सीक्वेंस चेंज हुआ तो भी चल जाएगा, लेकिन जो जिसके अंडर है सब यूनिट, जो जिसका है उसी का सब यूनिट के अंदर जाना चाहिए। ओके, नेक्स्ट वन 10% ऑन ऑर्डर फॉर 20 to 49 कॉपीज पर बुक टाइटल। अब यहाँ पे कितना बोला है उन्होंने, अगर कोई पर्सन 20 से लेके 49 कॉपीज हमसे मंगवाता है तो उन्हें कितना परसेंट है, यहाँ पे 10%। नेक्स्ट आगे की तरफ देखो, 50% ऑन ऑर्डर फॉर 50 copies और मोर पर बुक टाइटल। किसी ने हमसे 50 copy मंगवाई है या 50 copy से ज्यादा ऑर्डर की मंगवाई है बुक्स, तो उसे कितना देना है, 15% डिस्काउंट देना है। ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है 15% बुक। अब यहाँ पे इतनी ये डायग्राम आपको समझ में आई, ठीक है यहाँ तक। अब यहाँ पे ये जो लास्ट का है लेस देन 6 nil, ये ऑप्शनल है, ये लेस देन 6 nil, ये आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो। ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड है, इफ यू वांट टू राइट यू कैन राइट, अगर आपको नहीं लिखना है तो आप नहीं लिख सकते। यहाँ पे भी सेम, यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं है आपके लिए यहाँ पे भी। अब यहाँ पे आप देखो, बुक स्टोर गेट अ ट्रेड डिस्काउंट ऑफ 25%। अब यहाँ पे उन्होंने डायरेक्टली यहाँ पे मेंशन किया है 25%, लेकिन उन्होंने ये मेंशन नहीं किया है नंबर ऑफ कॉपीज कितने मंगवाने हैं। ठीक है, यहाँ पे उन्होंने नंबर ऑफ कॉपीज यहाँ पे मेंशन नहीं किया है और डायरेक्टली यहाँ पे 25% दी है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। ठीक है, जो सबसे ज्यादा डिस्काउंट अलाउ किया है। यहाँ पे भी आपकी बुक में प्रिंटिंग मिस्टेक है और यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए उन्होंने डेटा इंसर्ट नहीं किया है। तो आप लोगों को यहाँ पे आपका क्लेवर माइंड यूज करना है और यहाँ पे आप लोगों को डालना है, यहाँ पे अगर आपको दिख रहा होगा, इफ दे आर परचेसिंग 50 or more than 50 copies एट दैट टाइम ओनली दे आर गेटिंग 15% डिस्काउंट वाइल दे विल गोइंग टू गिव अ 6%। अगर कोई पर्सन 6 copies परचेस कर रहा है उसको 25% डिस्काउंट मिलेगा क्या, तो नहीं मिलेगा। यहाँ पे भी आपकी कॉपीज में एरर है, सो वी विल गोइंग टू करेक्ट इट। ओके, यहाँ पे आप लोगों को लिखना है, ठीक है, 65, आप कितनी भी डाल सकते हो, लेकिन आपको ये अमाउंट से, ये जो नंबर है ठीक है, 50 से ज्यादा ही डालना है। आप लोग डाल सकते हो और मोर, ठीक है, और यहाँ पे इतना लिखोगे आप तो ऑटोमेटिकली 25% आएगा। ठीक है, आया समझ में, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है आपकी, अदरवाइज कुछ क्वेश्चन में उन्होंने स्किप किया है या वो भूल गए हैं ऐड करना, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है, ये लिखते टाइम आपको इजीली समझ में आ रहा है कि अगर कोई पर्सन 50 copy ही परचेस करेगा तो उसको 15% डिस्काउंट है, तो हाउ दे विल गोइंग टू गिव अ 25% डिस्काउंट इफ अ पर्सन इज परचेसिंग ओनली 6 books। ठीक है, तो ये प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है यहाँ पे अकॉर्डिंग टू माई सेल्फ। नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं हम, ठीक है। नाउ सी दिस अगेन वन मोर एग्जाम्पल। अभी ये एग्जाम्पल थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, सिर्फ आपको ध्यान से रीड करना है, जैसे जैसे रीड करोगे वैसे वैसे आपको समझ में आएगा। ठीक है, कंसिडर द कंपनी विच गिव्स डिस्काउंट बेस्ड ऑन अमाउंट ऑन 3 different value as follows। अब यहाँ पे
एक कंपनी है जो डिस्काउंट देती है, 3 अलग अलग यहाँ पे डिस्काउंट, वो भी वैल्यूज के ऊपर. इफ पेमेंट इज मेड विद इन 10 days एंड द परचेसिंग अमाउंट मोर देन 10,000, द कंपनी ऑफर्स 3% डिस्काउंट ऑन द इनवॉइस. अब यहाँ पे क्या बोला है क्वेश्चन में, पहले यहाँ पे देखो, ठीक है. यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, कंसिडर द कंपनी विच गिव्स डिस्काउंट बेस्ड ऑन अमाउंट. हम जितना पैसा उनको देंगे उसी के ऊपर वो हम लोगों को 3 अलग अलग तरह की वैल्यूज डिस्प्ले करेगी, और डिस्प्ले करने के बाद डिस्काउंट भी एलोकेट करेगी. तो यहाँ पे देखो, आप लोग यहाँ पे क्या नाम दे सकते हो, डिस्काउंट बेस्ड ऑन अमाउंट. यहाँ पे आप दे सकते हो डिस्काउंट बेस्ड ऑन अमाउंट. यहाँ पे इन्होंने रूट लिखा है, तो कंपल्शन नहीं है, आप डाल सकते हो क्योंकि क्वेश्चन पे ही आपको दिख रहा है. नेक्स्ट देखो, इफ पेमेंट इज मेड विद इन 10 days एंड द परचेसिंग अमाउंट मोर देन 10,000, द कंपनी ऑफर्स 3% डिस्काउंट. अब उन्होंने क्या बोला है, अगर कोई पर्सन 10 दिन के अंदर अंदर पेमेंट कर रहा है और अपनी पर्टिकुलर थिंग जो है वो परचेस कर रहा है, ठीक है, और वो अमाउंट है मोर देन 10,000, तो कंपनी उसको 3% डिस्काउंट दे रही है ऑन इनवॉइस. तो यहाँ पे अब आप लोगों को, ठीक है, अब यहाँ पे देखो, विद इन 10 days है, ओके, विद इन 10 days है. पहले क्वेश्चन अच्छे से रीड करना है आपको. विद इन 10 days है और उन्होंने क्या बोला है, मोर देन 10,000 कंपनी विल ऑफर 3% डिस्काउंट. अब यहाँ पे भी आप लोग सबसे पहले हेडिंग दोगे, ठीक है, यहाँ पे दे दोगे अमाउंट, यहाँ पे दोगे डिस्काउंट, और यहाँ पे दे दोगे डेज, ऐसे आपको डिवाइड करना है. नेक्स्ट, अब जहाँ पे भी डॉट आएगा वहां से आपको नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से स्टार्ट होगा. ये आपको कंसेप्ट क्लियर करनी है. एक लाइन अच्छे से रीड करो, डॉट आया समझ के लो वहां पे लिखा क्या है, फिर से नेक्स्ट रीड करो. इफ द परचेसिंग अमाउंट इज बिटवीन 5,000 to 10,000 देन द कंपनी ऑफर्स 2% डिस्काउंट. अब उन्होंने क्या बोला है, इफ द परचेसिंग अमाउंट इज बिटवीन 5,000 to 10,000, अगर अमाउंट आपकी 5,000 से लेके 10,000 के बीच में है तो कंपनी आपको 2% डिस्काउंट दे रही है. इफ अमाउंट इज लेस देन 5,000 और अगर आपकी कम, अगर आपके पास अमाउंट जो है 5,000 से कम है, देन नो डिस्काउंट ऑफर्स, फिर आपको कोई भी डिस्काउंट नहीं दिया जाता. यहाँ पे देखो, नो डिस्काउंट ऑफर एंड कस्टमर हैज टू पे फुल इनवॉइस अमाउंट, और कस्टमर की जो भी इनवॉइस वैल्यू होगी वो उनको पूरी पे करनी पड़ेगी. इफ कस्टमर इज नॉट पेइंग विद इन 10 days, अब यहाँ तक जो हमने रीड किया, ठीक है, यहाँ तक जो हमने रीड किया, ये पूरा 10 दिन के अंदर अंदर ही आप लोग पे कर रहे हो डिफरेंट डिफरेंट अमाउंट, तो ही आप लोगों का डिस्काउंट एलोकेट किया गया है. लेकिन अगर आप 10 दिन के अंदर पे नहीं कर रहे हो तो क्या हो जाएगा वो हम देखेंगे. If customer is not paying within 10 days, then if he is regular customer, अगर कोई इंसान 10 दिन के अंदर नहीं पे कर रहा है लेकिन वो रेगुलर कस्टमर है हमारा, देन 1% डिस्काउंट इज ऑफर फॉर द अमाउंट मोर देन 10,000. अगर वो पर्सन रेगुलर कस्टमर है हमारा और उसकी अमाउंट जो है मोर देन 10,000 है, तो हम उसे 1% वहां पर डिस्काउंट दे सकते हैं. Else, no discount is offered and customer have to pay full invoice amount. Otherwise, हम customer को कोई भी वहाँ पे discount allocate नहीं करेंगे, allow नहीं करेंगे, और उसे पूरी amount pay करनी पड़ेगी. इस हिसाब से आपका question था. अब यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे डालना होगा, ठीक है, discount based on amount root की तरफ. अब यहाँ पे दो part में आपको days में divide करना है, within 10 days and Not within 10 days, ठीक है. अब यहाँ पे क्वेश्चन में ही बोला है उन्होंने not paying within 10 days, तो ऐसे डिवाइड करना है. वो डिवाइड करने के बाद आपको क्वेश्चन देखना है ध्यान से. अमाउंट मोर देन 10,000, तो यहाँ पे डालो सिंबल मोर देन 10,000. कितना ऑफर मिल रहा है, 3% डालो यहाँ पे. नेक्स्ट उन्होंने क्या बोला है, बिटवीन 5,000 to 10,000 बोला है, तो 2% डिस्काउंट. तो यहाँ पे देखो अमाउंट, ठीक है, अमाउंट उन्होंने बोली है यहाँ पे, बिटवीन बोली है, ठीक है, तो यहाँ पे लिखो अमाउंट, यहाँ पे ग्रेटर देन अमाउंट ग्रेटर देन 10,000, ठीक है. अगर आपको ऐसे लिखने नहीं आया, लेस देन ग्रेटर देन का नहीं समझ में आया, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो बिटवीन 5,000 to 10,000 एज इट इज लिख सकते हो. तो वहाँ पे आपका कितना परसेंट डिस्काउंट है, 2% डिस्काउंट.
और अगर आप लोगों के पास लेस देन 5000 है, ठीक है, लेस देन 5000 है तो नो डिस्काउंट, यहाँ पे लिखा हुआ है नो डिस्काउंट, सेम एज इट इज लिखो. नेक्स्ट उसके बाद वहाँ पे नॉट विद इन 10 days के अंदर वहाँ पे बोला है अगर आप रेगुलर कस्टमर हो और आपकी अमाउंट जो है मोर देन 10,000 है तो आपको 1% डिस्काउंट है. यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखो रेगुलर और उसकी अमाउंट है ग्रेटर देन 10,000 तो 1% डिस्काउंट है. और अगर आप रेगुलर नहीं हो तो आपको डिस्काउंट कोई भी एलोकेट नहीं किया जाए. आया समझ में? नाउ व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ डिसीजन ट्री? डिसीजन ट्री इज सिंपल टू अंडरस्टैंड, ठीक है, जैसे अभी आपको पता चला और इजीली आप अंडरस्टैंड कर सकते हो, इंटरप्रेट कर सकते हो. और ये बहुत इजी है एनालिसिस करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए एक्चुअल डिसीजन कौन सा हमें लेना है, कौन कौन से चेंजेस हमें करने हैं. ये वेरीफाई करता है, इट इज़ यूज टू वेरीफाई लॉजिक एंड प्रॉब्लम दैट इन्वॉल्व्स अ फ्यू कॉम्प्लेक्स डिसीजन, ठीक है. अब यहाँ पे ये इजीली हम लोग समझ सकते हैं, इसकी वजह से यहाँ पे हमें पता चलता है कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, कौन से डिसीजन हमें चेंज करने चाहिए या कौन से डिसीजन हमने गलत लिए हैं, हमें फिर से उन्हें दोबारा लेके सही करना चाहिए, कौन सी प्रॉब्लम है, कौन सी एक्शन है हमें लेनी चाहिए, ये पता चलता है. डिसीजन ट्री कैन बी कंबाइंड विद इन अदर डिसीजन टेक्निक्स. नाउ व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस? अब डिसएडवांटेजेस क्या है, यहाँ पे बहुत सारे एन नंबर ऑफ ब्रांचेस क्रिएट हो जाते हैं, उसके पाथ क्रिएट हो जाते हैं, कभी कभी एनालिट जो एनालिस्ट करता है, ठीक है, तो वो भी कंफ्यूज हो जाता है कभी कभी कि इतने सब ब्रांचेस है, कौन सी ब्रांच कहाँ से आई है. लार्ज डिसीजन ट्री कैन बी हार्ड टू इंटरप्रेट, ठीक है, समझने में दिक्कत जाएगी, इंटरप्रेट करने में प्रॉब्लम होगी. डिसीजन ट्री यूजेस अ स्टेप फंक्शन दैट कैन हैव लार्ज एरर, ठीक है, नियर बाउंड्रीज. यहाँ पे बहुत सारी एरर्स भी क्रिएट हो सकती है फंक्शंस के अंदर डिसीजन ट्री जब हम यूज करते हैं. और यहाँ पे जब हम स्टेप्स फंक्शन के यूज करते हैं तो यहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ एरर्स क्रिएट भी हो जाती है कभी कभी, ठीक है. अगर आपको ये फ्लो समझ में नहीं आया, अगर आपको ये सब ये कौन से है ये समझ में नहीं आया, टाइप्स कौन से है उसके, तो आप प्रॉब्लम में जा सकते हो क्योंकि ये उनके फंक्शंस रहते हैं. अगर ये समझ में नहीं आया आपको, एट दैट टाइम यू कैन क्रिएट अ प्रॉब्लम. नाउ लेट अस सी अ डिसीजन टेबल. अ डिसीजन टेबल इज अ ग्राफ मेथड फॉर एक्सप्लेनिंग द लॉजिक ऑफ मेकिंग डिसीजन टेबुलर फॉर्मेट. अ डिसीजन टेबल इज अ मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन ऑफ लॉजिक ऑफ डिसीजन दैट स्पेसिफाई पॉसिबल कंडीशन फॉर डिसीजन एंड रिजल्टिंग एक्शन, ठीक है. अब यह डिसीजन टेबल क्या होता है, डिसीजन टेबल हम लोग टेबुलर फॉर्मेट में क्रिएट करेंगे, यहाँ पे ग्राफिकल मेथड्स यूज करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे, जहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा येस नो डैट मीन्स ट्रू एंड फॉल्स, और कभी कभी आपको डैश भी देखने के लिए मिलेगा, कभी एक्स भी देखने के लिए मिलेगा. आगे आपको बताया जाएगा इनका मीनिंग क्या है. डिसीजन टेबल इज डिफाइंड एज ए टेबुलर रिप्रेजेंटेशन यूज टू डिस्क्राइब एंड एनालाइज डिसीजन सिचुएशंस वेयर द स्टेट ऑफ ए नंबर ऑफ कंडीशन डिटरमाइंस द एग्जीक्यूशन ऑफ ए सेट ऑफ एक्शन, ठीक है. अब यहाँ पे क्या क्या हम देखेंगे, डिसीजन सिचुएशंस देखेंगे, उन सिचुएशंस के अकॉर्डिंगली हमने कंडीशन कौन सी ली है और एग्जीक्यूशन सेट कौन सा एक्शन यूज किया है वो हम देखेंगे. नाउ सी दिस, इफ दिस कंडीशन आर सेटिस्फाइड बाय द एंट्रीज, कंडीशन स्टब, स्टब मींस स्टेटमेंट, conditions entries, next one, then this action are to be taken as a satisfy in the action entity entries, action stub yani ki statement, action entries. Yeah, bahut easy hai, theek hai, hum dekhenge hamare paas conditions hongi uske accordingly hum yahan pe actions dekhenge. Condition stub statement which shows the condition that determined whether action will result. Condition entries are the combination of condition expressed a result and the rules. Action stub, that means statement which contains the possible action which can occur as a result of the different condition combinations. Action entries which contains the action to be taken. जैसे अभी आपको बताया
यहाँ पे एक्शन होगी, ठीक है। अब यहाँ पे कंडीशन स्टेटमेंट के अंदर हमें पता चलेगा कि कौन से एक्शन हमें लेने हैं जिसके अकॉर्डिंगली हमें रिजल्ट मिलेगा। कंडीशन एंट्रीज देखनी है हमें, वो डिफाइन करेगा रूल्स एंड रेगुलेशंस। नेक्स्ट है हमारा एक्शन स्टेटमेंट, एक्शन स्टेटमेंट वहाँ पे रिजल्ट कैसे होगा, डिफरेंट कंडीशन कंबाइन कैसे हम रिजल्ट डिस्प्ले कर सकते हैं वो डिफाइन करेगा। लास्ट वाला है हमारा एक्शन एंट्रीज, वो हम पता करेंगे, ठीक है, एक्शन जो भी हमें लेनी है, विच कंटेन द एक्शन टू बी टेकन। जो भी हमें एक्शन लेनी है वो हमें एंट्रीज से पता चलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा है डिसीजन टेबल। यहाँ पे मैंने आपको बताया कंडीशन होती है, यहाँ पे यस का मीन्स होता है ट्रू, वाई का मीनिंग होता है फॉल्स, एक्स का मतलब होता है दिस एक्शन मैचेस, यहाँ पे मैच करती है विद द गिवन रूल्स एंड रेगुलेशन। मतलब यहाँ पे अगर आपने बोला है कि ये परचेस करेगा कार, तो यहाँ पे आपने ये सब कंडीशन उसकी वैलिड है, ठीक है, और ये कंडीशन वैलिड है, और ये एक्शन जैसे हमने डिसीजन ट्री में डिफाइन की थी वो एक्शन अभी हमें सिर्फ टेबुलर फॉर्मेट में लिखनी है। आपको सिर्फ इतना याद रखना है जो भी कंडीशन हमने लिखी थी, ठीक है, डिसीजन ट्री के अंदर सेम सारी कंडीशन हम लोगों को यहाँ पे कंडीशन में लिखनी है। एक्शन यानी कि जो लास्ट में हमारे पास बचता है वो आप लोगों को एक्शन में लिखना है, और हम लोगों को ये सॉल्व करते टाइम जो भी राइट है उसको वाई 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 करते जाना है, और जब ये पूरा मैच हो जाएगा उसे एक्स कर देना है। अगर वो मैच नहीं होता है तो वहां पे कुछ नहीं करना है, ब्लैंक से छोड़ देना है। एज शोन अ डिसीजन टेबल इन अ नॉर्मल लिमिटेड एंट्री डिसीजन टेबल, अ डिसीजन टेबल इंडिकेट्स एज जस्ट वाई एंड एन, ठीक है, जैसे अभी मैंने आपको बताया सब कुछ वही है। अ डैश रिप्रेजेंट करता है एक्शन टू ड्रॉप, ठीक है, यहाँ पे एक्शन टू ड्रॉप मीन्स वहां पे कुछ नहीं है, वो ब्लैंक है। नाउ लेट अस सी व्हाट आर द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। अ डिसीजन टेबल कैन बी चेंज अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, डिसीजन टेबल हम सडनली चेंज कर सकते हैं जैसे ही हम लोगों का यहाँ पे सिचुएशन चेंज हो रहा है उसके अकॉर्डिंग। इट प्रोवाइड अ फ्रेमवर्क फॉर कंप्लीट एंड एक्यूरेट स्टेटमेंट प्रोसेसिंग और डिसीजन लॉजिक। जैसे अभी पहले बताया डिसीजन ट्री के अंदर हम लोग ग्राफ बना रहे थे, इसके अंदर हम टेबुलर फॉर्मेट बनाएंगे और ये इजीली हम लोग चेंज कर सकते हैं। अ डिसीजन टेबल मे बी ओके, अब यहाँ पे डिसीजन टेबल के अंदर हम लोग कंस्ट्रक्ट एंड फ्लो चार्ट प्रेजेंट कर सकते हैं, ये इजी है अंडरस्टैंड करने के लिए। ये कम्युनिकेशन प्रोवाइड करता है बिटवीन एनालिस्ट एंड नॉन टेक्निकल यूजर। It provide a compact representation of decision making process. और अब यहाँ पे लास्ट में ये completely logically decision tree matrix form में present होती है, जहाँ पे हम लोग promotes कर सकते हैं हमारे logical decision tree को और decision table को। Disadvantages कौन से हैं? A decision table does not show the flow of logic for the situation to a given problem. अब यहाँ पे जैसे आप लोगों को पता है advantages में decision tree show करता था problem के solution, ये यहाँ पे show नहीं करता। If there are too many alternative, it is difficult to list it in decision table. अगर यहाँ पे बहुत सारे possibilities present है तो वहाँ पे वो भी कभी कभी confuse हो जाता है, उसे भी difficulties present होती है डिसीजन लेने के लिए। नाउ लेट अस सी, ठीक है, यहाँ पे हम एक एग्जांपल देखेंगे कि हम लोगों को कैसे बनाना है हमारा डिसीजन टेबल। सो नाउ सी दिस, अब यहाँ पे सिर्फ आप इतना याद रखो जो हमने डिसीजन ट्री के अंदर पढ़ा था सेम उसी वे में है, सिर्फ रूट नहीं लिखनी है हमें, ठीक है, रूट को हटा के जो कंडीशन थे वो कंडीशन के बाद जो लास्ट में एक्शन बचती थी हमारी वो एक्शन आप लोगों को यहाँ पे लिखनी है, बस इतना याद रखो, बाकी कुछ मत याद रखो, ये रूल्स आपको लिखने हैं। नाउ सी दिस, एन इंश्योरेंस कंपनी यूजेस द फॉलोइंग रूल्स टू डिटरमाइन द एलिजिबिलिटी ऑफ ए ड्राइवर फॉर इंश्योरेंस। द ड्राइवर विल बी इंश्योर्ड इफ ड्राइवर लीव्स in the city with population less than 5,000 and he is married man,
अब यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, यहाँ पे देखो, द ड्राइवर लिव्स इन द सिटी विद पॉपुलेशन लेस देन 5,000 एंड ही इज मैरिड मैन. अब यहाँ पे उन्होंने एक कंडीशन क्या बोली है, लिव्स इन, ठीक है, पॉपुलेशन, और यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, लेस देन 5,000, ये फर्स्ट कंडीशन बोली है. ठीक है, नेक्स्ट देखो सेकंड कंडीशन, द ड्राइवर्स लिव इन द सिटी विद पॉपुलेशन लेस देन 5,000 एंड ही इज मैरिड एंड एज इज ओवर 30. ओके, अब यहाँ पे कंडीशंस देखो उन्होंने कौन कौन सी बोली है. कंडीशन उन्होंने क्या क्या बोली है, यहाँ पे लेस देन उन्होंने बोला है, ठीक है, लेस देन उन्होंने बोला है 5,000, और उन्होंने क्या बोला है, वो मैरिड भी है और वो 30 ईयर्स ओल्ड भी है. ओके, तो यहाँ पे देखो उन्होंने, यहाँ पे देखो सबसे पहले लिव्स इन अ सिटी पॉपुलेशन यहाँ पे बोला है ग्रेटर देन 5,000. ठीक है, अब यहाँ पे देखो पॉपुलेशन लेस देन 5,000 एंड ही इज मैरिड, यहाँ पे भी लेस देन 5,000, ही इज मैरिड. अब यहाँ पे देखो मोर देन लेस देन दोनों भी डाला है, तो इसलिए यहाँ पे हम लोगों ने क्या बोला है, लेस देन 5,000. नेक्स्ट मेल मैरिड, क्योंकि कंडीशन में देखो मैरिड बोला है, यहाँ पे भी मैरिड बोला है, लेकिन इसमें एज भी आ गई. ठीक है, एज भी बोली है उन्होंने, ग्रेटर देन है 30,000. अब लास्ट कंडीशन देखो, द ड्राइवर लिव्स इन द सिटी विद पॉपुलेशन इज 5,000 और मोर एंड इट इज मैरिड फीमेल. अब यहाँ पे फीमेल भी आ गई, मैरिड फीमेल, द ड्राइवर इज मेल ओवर 30. अब यहाँ पे ओवर 30 भी आ गया यहाँ पे. ठीक है, ये दिख रहा है, एज ग्रेटर देन 30, एज इज ओवर 30 ईयर ओल्ड. ठीक है, यहाँ पे कंडीशंस देखो, तो आपको डिसीजन टेबल के अंदर क्या क्या करना है, जो भी कंडीशन आपको लग रही है कि ये कंडीशन हो सकती है, ये हो सकती है, ये हो सकती है, जो भी कंडीशन आप लोगों को लग रही है, सबसे पहले आपको वो कंडीशन में डालनी है. कंडीशन में डालने के बाद फिर से एक बार क्वेश्चन रीड करना है और आपको एक्शन फाइंड आउट करनी है. अब एक्शन क्या था, एन इंश्योरेंस कंपनी यूजेस द फॉलोइंग रूल्स टू डिटरमाइन द एलिजिबिलिटी ऑफ ड्राइवर फॉर इंश्योरेंस. ठीक है, फॉर इंश्योरेंस, तो यहाँ पे लिखना है इंश्योर्ड एंड नॉट इंश्योर्ड. उसको पता है वो वहां पे पूरा श्योर है, वो नॉट श्योर है, तो यहाँ पे इंश्योरेंस के लिए वहां पे वो उसे सारी इंफॉर्मेशन पता है या नहीं पता है, ऐसे आप लोगों को डिटरमाइन करना है. ठीक है, लास्ट का देखो, द ड्राइवर इज मैरिड एंड अंडर 30. ठीक है, ड्राइवर मैरिड है और वहां पे उसकी एज अंडर 30 है, तो ऐसे आपको वहां पे उन्होंने क्वेश्चन दिया है. तो यहाँ पे आपको जो भी कंडीशन मिलती है, इट्स नॉट नेसेसरी कि इनकी कंडीशन सेम हो, आप इससे ज्यादा भी लिख सकते हो, आप इससे कम भी लिख सकते हो, इट्स अप टू यू. आपको जो भी कंडीशन मिलती है वो सारी कंडीशन आपको लिखनी है, एक्शन वहां पे डालनी है. एक्शन डालने के बाद अब यहाँ पे यस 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 या नो नो नो. अब रूल्स जो है, अब जैसे जैसे रीड करोगे क्वेश्चन फिर से दोबारा, ये रूल्स आपके इंक्रीज होंगे. तो सबसे पहले देखो, The driver lives in city with population less than 5,000 and he is married man. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे yes है, less than 5,000 है. ठीक है, next देखो उन्होंने क्या बोला है, he is married man, वो married है और वो man है, मतलब male है. उसकी age के बारे में कुछ लिखा है क्या first line में, नहीं, तो dash लिखो यहाँ पे. ठीक है, तो यहाँ पे ये सारी information आपको मिली है, आप insure हो, तो यहाँ पे लिखो yes. नेक्स्ट देखो सेकंड क्वेश्चन फिर से, द ड्राइवर लिव्स इन सिटी विद पॉपुलेशन लेस देन 5,000 एंड ही इज मैरिड मैन. इन्होंने क्या बोला है, लेस देन 5,000, लेस देन 5,000 है, यस, एंड ही इज मैरिड मैन, ही इज मैरिड मैन बोला है. ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने मैन बोला है, एंड सॉरी, एंड ही इज मैरिड बोला है. ठीक है, तो यहाँ पे लिखो ही इज मैरिड एंड एज इज ओवर 30 एंड 30 ईयर्स ओल्ड. तो एज कितनी बोली है उन्होंने, एज इज ओवर 30 ईयर ओल्ड, तो यहाँ पे करो यस. यहाँ पे उन्होंने मेल वर्ड मैन लिखा है क्या कहीं पे, नहीं लिखा, डैश करो. थर्ड वन देखो, द ड्राइवर लिव्स इन द सिटी विद पॉपुलेशन इज 5,000, लेस देन 5,000 है क्या, नहीं, मोर देन 5,000 है, तो यहाँ पे करो ना. नेक्स्ट वन यहाँ पे देखो, एंड ही इज मैरिड फीमेल, यहाँ पे अभी उन्होंने मेल है क्या, वो नहीं, मैरिड है क्या, यस, नेक्स्ट वन डैश.
नेक्स्ट वन यहाँ पे देखो, इंश्योर्ड है क्या? यस yes, उसने सारी इंफॉर्मेशन दी है, ही इज इंश्योर्ड. नेक्स्ट फोर्थ वाला देखो यहाँ पे, ड्राइवर इज मेल ओवर 30. अब ड्राइवर इज मेल ओवर 30, फर्स्ट वाली इंफॉर्मेशन दी नहीं, मेल उसने बताया मेल, यस. नेक्स्ट उसने एज बताई, यस. कुछ और बताया नहीं, डैश. उसके अभी यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट है, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी है, रूल्स टू डिटरमाइन द एलिजिबिलिटी ऑफ अ ड्राइवर फॉर इंश्योरेंस, तो वो इंश्योर्ड है, यस वो इंश्योर्ड है. नेक्स्ट वन देखो, अभी फिफ्थ वन यहाँ पे देखो, ये क्वेश्चन में ड्राइवर इज मैरिड एंड अंडर 30. उन्होंने एज के बारे में कुछ बताया नहीं, उसने मेल के बारे में यहाँ पे कुछ बताया फिफ्थ के अंदर नहीं, उसने मैरिज के बारे में कुछ बताया यस yes, उसने बोला यस ही इज मैरिड. एज के बारे में बताया यस yes, उसने क्या बोला है, वो 30 की उम्र से कम है, 30 की उम्र से कम है, तो यहाँ पे ना करो. जो आपको क्वेश्चन में दिखता है, ठीक है, क्वेश्चन में दिख रहा है और आपको दिख रहा है कि वो पॉसिबल नहीं है, तो वहाँ पे ना करना है. अगर वो चीज़ क्वेश्चन में ही यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, तो यहाँ पे डायरेक्टली आप डैश करोगे, ठीक है. तो ये सारी इंफॉर्मेशन उसके पास है, वो इंश्योर्ड है, यस. और एल्स का पार्ट वहाँ पे, अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा का मिल रहा है डालने के लिए एल्स के अंदर, तो आप वो डाल सकते हैं. आया समझ में? नेक्स्ट एग्जांपल देखेंगे, ठीक है. अभी ये एग्जांपल भी सेम उसी तरह है, यस नो और डैश, इसी वे में ये डिवाइड किया गया है. स्टडी फॉलोइंग कंडीशन एंड ड्रॉ डिसीजन टेबल. इफ प्रोडक्ट कोड इक्वल्स टू ए एंड कस्टमर टाइप इक्वल्स टू ए एंड द ऑर्डर अमाउंट लेस देन इक्वल टू 700, देन 5% डिस्काउंट अलाउड. अभी उन्होंने क्या बोला है, अगर कोड उसका ए है, नेक्स्ट उसका वहाँ पे कस्टमर टाइप 1 है और ऑर्डर की अमाउंट लेस देन इक्वल्स टू 700 है, तो वहाँ पे एक्शन कौन सी बोली है उन्होंने, ये एक्शन देखो, 5% डिस्काउंट की एक्शन अलाउड बोला है. नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन रीड करो फिर से. उन्होंने फिर से कोड सेम दिया है, ए ही दिया है, सिर्फ कस्टमर टाइप चेंज किया है, दैट इज 2. और यहाँ पे ऑर्डर अमाउंट कितनी की है, लेस देन इक्वल्स टू 700, और यहाँ पे डिस्काउंट कितना किया है, 7.5. थर्ड वाला देखो, इफ प्रोडक्ट कोड इक्वल्स टू ए एंड कस्टमर टाइप इक्वल्स टू 1 एंड द ऑर्डर अमाउंट इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 700, देन डिस्काउंट इक्वल्स टू 7.5 अलाउड, ठीक है. नेक्स्ट देखो, इफ प्रोडक्ट कोड इक्वल्स टू ए एंड कस्टमर टाइप इक्वल्स टू 2 एंड द ऑर्डर अमाउंट इज लेस, सॉरी, ऑर्डर अमाउंट इज ग्रेटर देन 700, देन डिस्काउंट 10%. अ फ्लैट डिस्काउंट ऑन 5% ऑन प्रोडक्ट कोड बी. अब यहाँ पे न्यू कोड आया है, देखो यहाँ पे सब ए थे, यहाँ पे बी, रिगार्डलेस ऑफ कस्टमर टाइप एंड द ऑर्डर अमाउंट. अब बाकी का उन्होंने कुछ भी नहीं दिया है, उन्होंने ऐसे ही छोड़ दिया है, ठीक है, रिगार्डलेस बोला है. अब यहाँ पे कोड देखो, कौन कौन से कोड प्रेजेंट है, ए एंड बी, ठीक है. यहाँ पे क्या कौन सा है, ए एंड बी, दो कोड प्रेजेंट है, तो कंडीशन में आप डाल सकते हो प्रोडक्ट कोड ए, प्रोडक्ट कोड बी, ये आपके ऊपर है. लेकिन प्रोडक्ट कोड बी के बारे में उन्होंने कुछ ज्यादा बताया नहीं है, उन्होंने डायरेक्टली बोला है दैट इज ए रिगार्डलेस, मतलब उसे कुछ डिस्काउंट ही नहीं है, वो ऐसे ही है, रिगार्डलेस है उसे. तो अगर आपको चाहिए तो आप प्रोडक्ट कोड बी मेंशन कर सकते हो, अदरवाइज आप नहीं मेंशन करोगे तो भी चलेगा. आप लोग वहां पे डायरेक्टली ना लिख सकते हो, यस के बजाय यू कैन राइट डाउन नो, ओके. नेक्स्ट देखो, अभी कस्टमर टाइप हमारे पास दो है, एक तो है 1, एक तो है 2. अगर आप सिर्फ 1 लिखोगे तो आपको 2 के लिए सब ना ना करना पड़ेगा, ठीक है. नेक्स्ट अभी यहाँ पे है ऑर्डर अमाउंट. अभी ऑर्डर अमाउंट मोस्टली हमारे पास लेस देन 700 है, लेस देन 700 है, और ये ग्रेटर देन है. अगर ये हमने लिखी लेस देन 7 तो चल जाएगा, ये लिखी तो भी चल जाएगा, लेकिन आपको सिर्फ जहाँ पे आपने लिखी है वहां पे हाँ करना पड़ेगा, जहाँ पे नहीं लिखी है वहां पे ना करना पड़ेगा, ओके. और यहाँ पे ये डिस्काउंट है जो आप लोगों को मेंशन करने पड़ेंगे एक्शन के अंदर. सो लेट अस सी. अब यहाँ पे कंडीशंस देखो, रूल्स, फिर से एक्शन, रूल्स. प्रोडक्ट कोड इक्वल्स टू ए, ए है, यस करो. नेक्स्ट कस्टमर टाइप 1 है हमारे पास, कस्टमर टाइप 1 है, यस. ऑर्डर अमाउंट लेस देन 700 है, यस, ठीक है. डिस्काउंट किसना कितना बोला है, 5%, करो यस. यहाँ पे वाई करोगे, सॉरी यहाँ पे एक्स करोगे तो भी चल जाएगा, वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपने एक्स किया तो भी चल जाएगा. नेक्स्ट टाइम पे देखो, प्रोडक्ट कोड ए है, यस करो, ठीक है.
प्रोडक्ट कोड टाइप टू है, अब यहाँ पे हमारे पास टू है क्या, यहाँ पे नहीं है, ना करो। नेक्स्ट अभी हमारे पास लेस देन इक्वल्स टू 700 है, यस करो। नेक्स्ट हमारे पास डिस्काउंट कितना है, 7.5, यहाँ पे है 7.5, यस करो। थर्ड वाला देखो, प्रोडक्ट कोड कितना है, ए है, यस करो। टाइप कितना है, 1 है, यस करो। अमाउंट क्या है, ग्रेटर देन इक्वल्स टू 700, ग्रेटर देन इक्वल्स टू 700 है, नहीं है, ना करो। डिस्काउंट कितना है, 7.5 है, यस करो। नेक्स्ट टाइम अभी फोर्थ देखो, प्रोडक्ट कोड इक्वल्स टू ए है हमारे पास, यस करो। टाइप इक्वल्स टू 2 है हमारे पास, टाइप यहाँ पे नहीं है, ना करो। ठीक है, ऑर्डर अमाउंट है ग्रेटर देन 700, नहीं है, ना करो। अलाउड डिस्काउंट कितना है, 10% है हमारे पास, यहाँ पे करो, यस, वाई करो। नेक्स्ट अभी देखो, अ फ्लैट डिस्काउंट ऑफ 5% ऑन प्रोडक्ट कोड बी, बी हमारे पास कोड है क्या कहीं पे, कोड ए है, तो यहाँ पे ना करो। बाकी कुछ है, कुछ नहीं दिया, बाकी उन्होंने क्या बोला है यहाँ पे, 5% डिस्काउंट, उसको यस करो, क्योंकि 5% डिस्काउंट हमारे पास पहले ही यहाँ पे था, तो वहाँ पे भी है, यस करो। एल्स का पार्ट यहाँ पे नो डिस्काउंट में मेंशन करो, क्योंकि उन्होंने बोला है यहाँ पे। ओके, लास्ट एग्जांपल देखेंगे हम लोग यहाँ पे। अ कॉर्पोरेट बैंकिंग एक्स वाई जेड ग्रांट लोन अंडर द फॉलोइंग कंडीशन। अब हमारे पास एक कंपनी है, वो लोन ग्रांट कर रही है। अब रूल्स जो है, ठीक है, ये रूल्स जो है आपकी, यहाँ पे रूल्स जो है, ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। ठीक है, देखो यहाँ पे सब जगह ऐसे ही है। इफ अ कस्टमर हैज एन अकाउंट विद द बैंक एंड हैज नो लोन आउटस्टैंडिंग, नो ड्यूज, लोन विल बी ग्रांटेड। अगर कोई कस्टमर है हमारे पास, ठीक है, वो कस्टमर ने बैंक में अकाउंट ओपन किया है और उसके पास कोई भी लोन नहीं है आउटस्टैंडिंग, कोई भी ड्यूज नहीं है, तो उसे लोन ग्रांट किया जाएगा। तो यहाँ पे कंडीशन क्या है, उन्होंने नो, यहाँ पे देखो, नो लोन आउटस्टैंडिंग, नो ड्यू, तो लोन विल बी ग्रांटेड। तो ऐसे दो कंडीशन है। नेक्स्ट देखो, इफ अ कस्टमर हैज एन अकाउंट इन आउटस्टैंडिंग फ्रॉम प्रीवियस लोन, अगर कोई पर्सन है जिसकी आउटस्टैंडिंग प्रेजेंट है पुराने लोन से ही, लोन विल बी ग्रांटेड इफ अ स्पेशल मैनेजमेंट अप्रूवल इज ऑब्टेंड। उसे लोन ग्रांट किया जाएगा अगर उसके पास कोई स्पेशल लोन, ठीक है, स्पेशल मैनेजमेंट अप्रूवल होगा उसके पास, ठीक है, स्पेशल मैनेजमेंट अप्रूवल होगा उसके पास, तो उसे लोन एलोकेट किया जाएगा। थर्ड पॉइंट, रिजेक्ट लोन एप्लीकेशन इन ऑल अदर केसेस, अगर कोई दूसरी केस होगी तो डायरेक्टली आप रिजेक्ट कर दो। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, कंडीशंस देखो, ठीक है, नो लोन आउटस्टैंडिंग, यहाँ पे यस, लोन इज आउटस्टैंडिंग, और यहाँ पे एक कंडीशन दी है अप्रूवल की, तो ऐसे तीन का दे दोगे आप। ठीक है, दिख रहा है, एज ए कस्टमर नो लोन आउटस्टैंडिंग, और यहाँ पे आप दे सकते हो तीसरा, मैंने अभी आपको बताया आउटस्टैंडिंग है, यस करना है एक जगह, और यहाँ पे एक दे सकते हो अप्रूवल का। रूल्स अप्लाई करो, फर्स्ट यहाँ पे रीड करो, ठीक है, यहाँ पे ये कस्टमर है और इसके नो लोन से आउटस्टैंडिंग नहीं है इसका, तो यहाँ पे वाई वाई आ जाएगा स्टार्टिंग में ही। ठीक है, नेक्स्ट इसका अभी इसके पास स्पेशल अप्रूवल है क्या, नहीं है, तो डैश करो। यहाँ पे लोन एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाएगी इसकी, ग्रांट हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे यस करो। यहाँ पे आप लोगों को एक्शन में क्या लिखना है, कंडीशन में क्या लिखना है, ये आपके ऊपर डिपेंड है। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन यू कैन राइट एनी वर्ड्स, यू कैन यूज एनी वर्ड्स। नेक्स्ट टाइम देखो, सेकंड रूल देखो, इफ अ कस्टमर हैज एन अकाउंट इन आउटस्टैंडिंग फ्रॉम प्रीवियस लोन, ठीक है, तो यहाँ पे कस्टमर हैज अकाउंट, यस, लेकिन अभी उन्होंने क्या बोला है, आउटस्टैंडिंग भी है उसकी, तो नो लो आउटस्टैंडिंग में आ जाएगा, नो, ठीक है। लोन विल बी ग्रांटेड इफ स्पेशल मैनेजमेंट अप्रूवल इज ऑब्टेंड, तो अप्रूवल है क्या उसके पास, यस, तो लोन एक्सेप्ट हो जाएगा उसका, यस, ठीक है। एल्स में कुछ नहीं लिखना है, डैश करना है। आई होप आप लोगों को आप लोगों को समझ में आया होगा डिसीजन ट्री और डिसीजन टेबल। थैंक यू सो मच।